कोल्ड हो या कफ, अगर बच्चे को बार बार लग रहा है तो एक माँ का टेंशन लेना बहुत नॉर्मल है। एक ट्रिप से आने के बाद में रुद्रांश बहुत जल्दी बीमार पड़ रहा था। आई हैड अ वर्ड विद हिज डॉक्टर एज वेल, बट ही रीअश्योर्ड मी कि एवरीथिंग इज़ फाइन। बट एक माँ इस आंसर से सेटिस्फाई नहीं हुई। सो आई डिड माई लिटिल रिसर्च एंड आई केम अक्रॉस दिस अमेजिंग ब्रांड नेम बेबी ऑर्गेनो। उनका ये प्रोडक्ट बाल प्रश्न स्वर्ण प्रश्न ड्रॉप्स are immunity boosters. This combo is mother's approved combo. Immunity booster का एक ड्रॉप दो and you will see a good change in your kid. And roll on का eucalyptus oil is just magical. As a mom, I trust baby organo a lot and I suggest to all the other mothers जिनके बच्चे बहुत बीमार पड़ रहे हैं, ये एक आयुर्वेदिक प्रोडक्ट है और believe me, it's truly effective. We as a mother and son love baby organo. Thank you so much baby organo.